हमारे चैनल मिस्टर सेवक मैकेनिकल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में नई वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को भी दबा दें। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? दोस्तों, आज जो आप वीडियो देखोगे वो है कार्ड अली का। डीटीएच का कार्ड है, डीडी फ्री डिश। और इसमें प्रॉब्लम है कि ये बिल्कुल डेड हो चुका है। ये कुछ भी नहीं कर रहा, बिल्कुल डेड है। पर क्या है कि ये रिपेयर होगा, 100% रिपेयर होगा और आपके सामने ही होगा। बस आप वीडियो को देखते रहिए। मैं इसे सप्लाई देने जा रहा हूँ। जहाँ पर जो सप्लाई का कनेक्टर है वो लगा दिया, और ये मैं पैनल और ये जो रेड वायर है ये पॉजिटिव सिरे पर, ये देखिए यहाँ पर 3.1 ग्राउंड, ये है 15 वोल्ट, ये है 24 वोल्ट एलएनबी के लिए, और ये है 5 वोल्ट। तो देख लीजिए, आप सप्लाई दे चुके हैं हम, बट ये डेड है। तो अब हम इससे आगे चलते हैं दोस्तों। सबसे पहले ये 3 वोल्ट का ही इसमें ज्यादा काम है, सबसे ज्यादा काम 3 वोल्ट का है। ये देखें, जहां पर होनी चाहिए थी 3.3 पर, मैंने आपको बताया था कि ये वायर की गेज कम है, इसलिए ये थोड़ी सी कम वोल्टेज है। जहां पर आप देख लो 3.3 ही हो गए। ये देखिए यहाँ पर 3.3 है। चलो अब आगे देखते हैं। जहां से ये जो लगा है ना डायग्राम अपना डायड, इसमें हम वोल्टेज चेक करते हैं। यहां से वोल्टेज 3 के बाद ये देखिए 3, इसके बाद ये रहा 2 वोल्ट रह गए डेड के कारण। उससे आगे ये एक ही है ना करंट, यहाँ से यहाँ तक एक है, और जहां पर है, जहां पर वोल्टेज कम है, ये जो वोल्टेज है ये कम आ रहे हैं। जहां पर आपको चाहिए 1.8 या 9 वोल्ट, 1.8 के ऊपर चाहिए तो आपका ये कार्ड चलेगा। तो आपको हम अभी दिखाते हैं कि ये जो डायोड है ये हम इससे बोर्ड से बाहर निकाल देंगे, और उसकी जगह हम, जो कि एक 78.5 होता है, उसी तरह से ये देख रहे हो आप, छोटा सा ट्रांजिस्टर है, ये 1.8 का होता है। तो हम क्या है कि ये तो बोर्ड सही है, और किसी बोर्ड में से ये निकाल लेते हैं। तो हमने वो निकाल लिया है, ये निकाल लिया है। तो अब क्या है कि इसको, जो है ये दोनों डायोड लगे, इसको भी निकाल देते हैं।
हमने इसको चेंज कर दिया है। अभी पहले 2 डायोड लगे थे, उन्हें निकाल कर ये वाला जो रेगुलेटर आईसी है ये लगा दिया है। तो पहले आपने देखा था कि यहाँ पर वोल्टेज 1.5 के करीब आ रहे थे, तो सेट भी हमारा ऑन नहीं हो रहा था। अभी मैं आपको वो जो वोल्टेज है वो दिखा रहा हूँ। ये ब्लैक वायर है जो जैसे ग्राउंड पर रख ली, और 3.3 3.1 ये इसकी इनपुट पिन है, 3 नंबर पिन इनपुट। तीन नंबर पिन इनपुट है, बीच वाली आउट, और ये ग्राउंड। इनपुट पिन पर ये देखें 3 वोल्ट, और जो बीच में है ये देखें 1.8 के करीब है। अब ये हमारा जो कार्ड है वो पक्का चलना चाहिए, तो हम पैनल लगा कर इसको देखते हैं। देखिए ऑन हो चुका है। मैंने एक और भी वीडियो बनाई है जिसमें ये मैंने रोम आईसी से चेंज किया है। तो क्या है कि पहले आपने रोम आईसी को सीधा चेंज नहीं करना। सबसे पहले आपने जहां पर वोल्टेज चेक कर ले हैं 1.8 के करीब होंगे तो ही आप आगे बढ़े। अगर आपका सेट डेड हो और जहां पर वोल्टेज 1.8 हो तो ही आप इसे चेंज करें, वरना आप पहले 80% फॉल्ट जहां से ही क्लियर हो जाता है आपका। जब ये सेट आपका कार्ड डेड हो तो आपने बस पहले सबसे यहाँ पर वोल्टेज चेक करो। अगर 1.8 आ रहे हैं तो आपका फॉल्ट यहाँ पर। अगर ये वोल्टेज नहीं आ रहे तो आपने यहीं पर वोल्टेज पूरे कर लो और आपका जो सेट है वो ओके हो जाएगा। वीडियो हमारी पूरी हो चुकी है, तो वॉचिंग करने के लिए थैंक यू।